SRBD स्मार्ट स्टडी यूट्यूब चैनल को आपण मानक स्वागत। प्रीवियसली आमे इंटेलिजेंस वीडियो रे तार दुई प्रकार थ्योरी विषय रे देखि सारिछु, फैक्टर थ्योरी, कॉग्निटिव थ्योरी। आज आमे देखिबा नेचर ऑफ इंटेलिजेंस। नेचर ऑफ इंटेलिजेंस रे फास्ट होची डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इंटेलिजेंस, अर्थात समस्तंकर इंटेलिजेंस कैपेबिलिटी समान नुहे, पर्सन टू पर्सन सेटा भेरी करे। आमे जतबेले आईक्यू कथा पढिथिलु सेठी आमे देखिथिलु मैक्सिमम लोकंकर आईक्यू एवरेज थिला, तो सेमिति समस्तंकर किछि ना किछि डिफर करे। नेक्स्ट आमे जदि डिफर कथा पढलु ताले जानलु आमे इंडिविजुअल डिफरेंस कथा, अर्थात केउ माने गिफ्टेड थांती, केउ माने स्लो लर्नर थांती, किछि एवरेज थांती, किछि पुनी डल थांती, एमिति विभिन्न प्रकार इंडिविजुअल डिफरेंस देखिबा को मिले। तापर आसला इंटेलिजेंस एंड चेंज इन एज, अर्थात एज अनुसार इंटेलिजेंस रो कोन प्रभाव पड़ी थाए। परीक्षा करी देखा जाइछि जे एडोलसेंट सरीवा पर्यंत, अर्थात 20 रु 21 वर्ष बयस मध्य रे इंटेलिजेंस ता पूरा पीक रे बा हाईएस्ट पॉइंट रे थाए। तापर इंटेलिजेंस आउ ग्रो करे नाही बा इंटेलिजेंस आउ डेवलप करे नाही, तापर लाइन टी फ्लैटर हो जाए, अर्थात जन्मर आम जो देखा इंटेलिजेंस टी बढ़ी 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 चल थाए, किंतु जतबेले एडोलसेंस पहुंची गला तापर सेमती फ्लैट लाइन हे जिवो, तार ग्राफ टी एमिति हे जिवो। नेक्स्ट होची इंटेलिजेंस एंड द सेक्सेस, अर्थात कोन मेल फीमेल मध्ये इंटेलिजेंस रो किछि तारतम्य सेमिति एक्चुअली किछि देखा जाय नाही। मेल भितरे किछि इंटेलिजेंट अछंती, किछि अर्थात डल अछंती किंबा इडियट अछंती, सेमिति फीमेल मध्ये किछि इंटेलिजेंट अछंती आउ किछि डल एवं इडियट अछंती। सेमती इंटेलिजेंस एंड रेशियल एंड कल्चरल डिफरेंस, रेशियल एवं कल्चरल डिफरेंस रे मध्ये सेमिति इंटेलिजेंस रो बेसी किछि डिफरेंस देखा जाय नाही। सबु कल्चर रे सबु रेस रे किछि किछि इंटेलिजेंट एवं किछि किछि वीक बा डल एवं इडियट प्रकार इंटेलिजेंट रो लोक अछंती। एबे देखिबा इंटेलिजेंस रोल ऑफ हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट। हेरिडिटी एवं एनवायरनमेंट इंटेलिजेंस ऊपर कोन प्रभाव पकोउची बा कोन द्वारा हमें जानि परिबा जे कोन एमानकर प्रभाव। प्रथमे किछि किछि हमें देखिबा जो प्रैक्टिकल कराइछि बा परीक्षा निरीक्षा कराइछि सेतरु कोन जणाइछि। इंटेलिजेंस टेस्ट जो कराला दुइटा आइडेंटिकल ट्विन मध्य रे, आइडेंटिकल ट्विन बुझि पारछो माने जंती जुडुआ हला, तांकर देखा गला जे 0.90, अर्थात तांकर जो कोरिलेशन टा, अर्थात तुम भाबी नियो जे 100 रु 90% हला 90% तांको इंटेलिजेंस टा मैच कला। नेक्स्ट जेउ ट्विन माने सेपरेट हे जायथांती चाइल्डहुड रु हला, चाइल्डहुड रे तांको जे सेपरेट कर दिया हला तो तांकर जो इंटेलिजेंस टा सेटा 0.72, ए जो 0.72 0.90 ए सब कोरिलेट बा कोरिलेशन रखाइछि। तुमे एगोटा मन रख परिबो केमती परसेंटेज रु, एडा से बळा 72% तांकर इंटेलिजेंस मैच करे। नेक्स्ट होची फ्रैटर्नल ट्विन्स। फ्रैटर्नल ट्विन्स अर्थात कोन आमे जानिचु स्पर्म आउ ओव्यूम ए दुटा मिसिकी जाइगोट करथांती। एबे गोटिए जाइगोट जदि भाग होई दुईटी पिला हेले ताले सेइटा को आमे ट्विन्स बोली कहलु, किंतु जदि दुईटी जाइगोट हे जाइथिबे अर्थात दुईटी ओव्यूम थिबे एवं दुईटा को फर्टिलाइज हेतिबे, से दुईटी जाइगोट अलगा अलगा हेले सेटा को आमे कहलु फ्रैटर्नल ट्विन्स बोली। तांको मध्य रे कोरिलेशन देखा गला 0.60 एवं जो ब्रदर एंड सिस्टर रियर टुगेदर कोरिलेटेड अबाउट 0.50, अर्थात जो भाई भौणी माने माने तांको एका संगर लालन पालन करा हला माने गोटिए जगह रे समान लालन पालन हेतिबे, तांकर हला 0.50, किंतु जदि तांको अलगा कर दिया हला तांकर देखा होची 0.25। आउ पेरेंट्स आउ चिल्ड्रन मानक मध्य देखा होची 0.56। तो एथिरो हमें जानलु जे जेनेटिकली बा हेरिडिटी इंटेलिजेंस ऊपर निहाती इफेक्ट पकोची, नले एते मात्रा रे कोरिलेशन होबाटा पॉसिबल नुहे। एबे तो हमें देखिनेलु हेरिडिटी कथा। हेरिडिटी रो आउ गोटे पॉइंट देइची जे अनदर लाइन ऑफ एविडेंस कम्स फ्रॉम द स्टडी ऑफ एडॉप्टेड चिल्ड्रन। एडॉप्टेड चिल्ड्रन बुझि पारछो, अर्थात निजर संतान संतति नुहंती जे तांको एडॉप्ट करा हेतिबो, तांकर देखिला बेलकु जना पड़ला जे माने जदि निज पिला हेतिबो तांकर आ तांकर पेरेंट्स मानकर जो कोरिलेशन टा जदि जनको एडॉप्ट करा हेची तांकोटु निश्चय अधिकार होची,
अर्थात जहाँ को एडॉप्ट कराई तांकर कोरिलेशन टा कम रहउची ता माने निश्चय हेरिडिटी इफेक्ट करूची न निजर संतान संततिंकर काहे की अधिक हेइथांता। अच्छा एबे हेरिडिटी पर देखिबा एनवायरनमेंट इफेक्ट पकोची ना नाही। With respect to the role of environment, study have report children grow in age, their intelligence level tends to move closer to that of their adoptive parents। अर्थात पिला माने जते जते एज रे बढ़ी बढ़ी जानती तांकर जो पेरेंट्स को सहित तांकर जो इंटेलिजेंस टा खाप खुए ही जाए से भली जो माने डिसएडवांटेज होम किंबा जो माने इकोनॉमिकली सोशली एमान जो माने माने वीकर सेक्शन रे थांती सेमानकर इंटेलिजेंस सेति के डेवलप करि पारे नाही कारण से माने सेति की फैसिलिटी पाई पारंती नाही तांकर फैमिली बैकग्राउंड तांकर इकोनॉमिक कंडीशन सेति की स्ट्रांग थाए नाही तो तांकर जति की नीड जदि जने सोशली एवं इमोशनली किंबा सोशियो इकोनॉमिकली जन जदि हायर स्टेटस रो रहउची सीए जति की फैसिलिटी पाउची तार जो नीड टा फुलफिल हेई पारुची जे सोशली किंबा इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन रहउची तांकर सतरा इंटेलिजेंस डेवलप हेई पारु नाही ता माने एठु कोन देखिले एनवायरनमेंट मध्ये एठी इफेक्ट पकोची तो होल टोटल ऊपर हमें कोन देखिलु इंटेलिजेंस टा हेरिडिटी आ एनवायरनमेंट दुई जण ता ऊपर इफेक्ट पकांती तो आमे कहि परिबा जे इंटेलिजेंस इज ए प्रोडक्ट ऑफ कॉम्प्लेक्स इंटरैक्शन ऑफ हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट। अच्छा जत आमे डेवलपमेंट देखिथिलु प्रिंसिपल्स ऑफ डेवलपमेंट सेठी मु तुम गोटे कथा कहिथिली जे जदी बायोलॉजिकली जो आसुची इंटेलिजेंस टा सेटा बायोलॉजिकली आछि ठीक अछि किंतु एनवायरनमेंट रे जदी सेटा प्रोसेस न होला ताकू आउ से यूटिलाइज न कला ताहले तार इंटेलिजेंस टा ग्रो करि परिबो नाही किंबा डेवलप हेई परिबो नाही तो बोथ हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट या पई रेस्पोंसिबल हेले इंटेलिजेंस टी को डेवलप करिया पई। आशा करूची नेचर ऑफ इंटेलिजेंस आपण भलो भाबे बुझी पारथिबे एटा हमर फेसबुक पेज आपण जानि चंती याकू फॉलो करले आपण डेली किछि क्वेश्चन पाई परिबे लिंक डिस्क्रिप्शन रे दिया आइची। वीडियो टी पसंद आस्तले लाइक करंतु चैनल टी को शेयर एवं सब्सक्राइब कर दियंतु। आज को पई एतिकी धन्यवाद।